गाइस अनबॉक्सिंग करते ही सबसे पहले क्या होता है जो हम करते हैं वो है ये, जाओ यहाँ और ये मैं ऑलरेडी सर्च करके रखा था। तो बस और क्या करना है, ये रहा अपन का इंस्टॉल बटन। अब होगा धुआंधार गेम प्ले, धुआंधार गेम प्ले, रात भर खेलूंगा, गांड भर खेलूंगा। और इससे मन भर गया तो छोटुआ को पेलूंगा। मेरा जीमेल देखो आ गया।